उर्दू के चाहने वालों को अब्दुलरौू सिद्धीखी का आदाब Welcome to our podcast मैं शायर तो नहीं हसरत मोहानी उनका असली नाम फजलूर हसन था लेकिन हसरत के तखलुस से मशूर हुए अब उन्हें दुनिया हसरत ही के नाम से जानती है हसरत मोहानी उर्दू के बहुत एहम शायर रहे घजल को एक मुनफरिद लबो लहचा पाकीजगी और सादगी अता की मुजाहिद आजादी रहे स्वदेसी तहरीक से वाबस्ता थे अंग्रेजों ने जब उनका रिसाला उर्दू मुळा बंद कर दिया था तब एक स्वदेसी स्टोर खोल दी थी इन्खलाब जिन्दाबाद का नारा पहली बार हसरत मोहानी ने दिया था आजादी की लड़ाई में ऐसा कोई भी जलसा नहीं होता था जहां पर ये नारा इस्तेमाल नहीं किया जाता था हाला के आपको अभी भी इंडिया में इस नारे को यूस किया जाता है तो आप समझ सकते हैं कि उनका कितना बड़ा योगदान रहा था हस्रत मोहानी साहब की पैदाईश 1875 में हुई थी और उनका विसाल आजाद हिंदुस्तान में 1951 में हुआ वो उत्तर प्रदेश की एक कस्बे मोहान से तालुख रखते थे हस्रत मोहानी साहब की शिरू की पढ़ाई अपने घर में ही हुई ये बहुत कामन था उस वक्त जब बच्चे छोटे हुआ करते थे घर में ही उनकी तालीम का बंदोबस किया जाता था हस्रत साहब ने घर में तालीम हासिल की फिर उन्होंने मिडल स्कूल कमप्लीट किया जब मिडल स्कूल कमप्लीट किया तो वो अलीगर चले गए और वहां से अलीगर से उन्होंने बी-ए की कमप्लीट किया बी-ए उन्होंने 1903 में कमप्लीट किया ये उस समय की बात है जब अलीगर मुस्लिम यूनिवस्टी बनी नहीं थी हजरत मोहानी एक फ्रीडम फाइटर थे उन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ बड़ी जमके लड़ाई की थी कई बार जेल गए आजादी के लिए उनको खैद मशक्कत सुनाई गई थी उन्हें जेल में एक मन आटा पीसने का हुकम था एक मन याने 37 किलो गेहू पीसना पड़ता था वो भी हाथ की चक्की से तो उसे खैदे बामशकत कहा जाता था तो उन्होंने आजादी के लिए बहुत सी खुर्बानिया दी हैं अपने फैमिली से दूर रहे, कई बार जेल गए, वो बाल गंगादर तिलक को बहुत मानते थे और उनके चाहने वालों में से थे तो एक बहुत मशूर शेर है उन्होंने जो जेल में कहा था इनफेक्ट शेर नहीं पूरी घजल है उनका कई सारा कलाम है जो उन्होंने जेल में लिखा है तो वोई जेल की तकलीफ पर एक शेर सुनिए है मश्क के सुखन जारी चक्की की मशक्खद भी है मश्क के सुखन जारी चक्की की मशक्खद भी एक तुर्फ तमाशा है हसरत की तबियत भी हस्रत साहब के कुच्च शेरों से शिरू करता हूँ, तवज्जों चाहूंगा हखीकत खुल गई हस्रत, तेरे तर के महबत की तुझे तो अब वो पहले से भी बढ़ कर याद आते हैं वफा तुझसे ए बेवफा चाहता हूँ, मेरी सादगी दे, क्या चाहता हूँ कहने को तो मैं भूल गया हूँ, मगर ए यार, है खाना ए दिल में तेरी तस्वीर अभी तक चलिए और एक शेर सुनिए तेरी महफिल से उठाता गैर मुझको क्या मजाल देखता था मैं कि तूने भी इशारा कर दिया हम क्या करें अगर न तेरी आरजू करें हम क्या करें अगर तेरी न आरजू करें दुनिया में और भी कोई तेरे सिवा है क्या फिर से पढ़ता हूँ हम क्या करें अगर न तेरी आरजू करें दुनिया में और भी कोई तेरे सिवा है क्या उम्मीद करता हूँ आपको ये शेर पसंद आ रहे होंगे चलिए अगला शेर सुनाता हूँ शेर दरसल है वही हसरत सुनते ही दिल में जो उतर जाए मिलते हैं इस अदा से की गोया खफा नहीं क्या आपकी निगा से हम आशना नहीं ये शेर अगला जो शेर आ रहा है मुझे बहुत पसंद है तावज्जो चाहूँगा नहीं आती तो याद उनकी महीनों तक नहीं आती नहीं आती तो याद उनकी महीनों तक नहीं आती मगर चब याद आते हैं तो अक्सर याद आते हैं अगला शेर सुनाताओं आरजू तेरी बरखरार रहे दिल का क्या है रहा रहा ना रहा आरजू तेरी बरखरार रहे दिल का क्या है रहा रहा ना रहा चलिए आखरी शेर आईने में वो देख रहे थे बहार रहुस्न आया मेरा ख्याल तो शर्मा के रहे गए तो उम्मीद करता हूँ या आपको जो मैंने शेर सुनाई या पंसनाई होंगे चलिए अभी एक गजल की तरफ बढ़ते हैं बुलाता लाक हूँ लेकिन बराबर याद आते हैं इलाही तरके उल्फत पर वो क्यों कर याद आते हैं नचेड ऐ हमनशी कैफियत सहबा के अफसाने, शराब बे खुदी के मुझ को सागर याद आते हैं, रहा करते हैं खैद खोश में एवाए नाकामी, उदश्त खुद फरामोशी के चक्कर याद आते हैं, नहीं आती तो याद उनकी महीनों तक नहीं आती, मगर जब याद आते हैं, तो अकसर याद आते हैं, आखरी शेहर इस खजल का, हकीकत खुल गई हसरत तेरे तरक के महबत की, तुझे तो अब वो पहले से भी बढ़ कर याद आते हैं, हसरत साहब की एक बहुत ही मशूर गजल शुरू करने जा रहा हूँ, ये गजल भी उन्होंने जेल में लिखी थी, और ये गजल 1980s की मूवी, निकाह में भी शामिल की गई थी, तो चलिए, सुनाता हूँ, चुपके चुपके रात दिन आसू बहाना याद है, हमको अब तक आशिखी का वो जमाना याद है, बाहजारन इस्तिराब औसाद हजारन इश्तियाख, तुझ से वो पहले पहल दिल का लगाना याद है, बार बार उटना उसी जानिब निगाहे शौख का, और तेरा गुर्फे से वो आँखें लडाना याद है, तुझ से कुछ मिलते ही वो बेबाख हो जाना मेरा, और तेरा दातों में वो उंगली दबाना याद है, खीच लेना वो मेरा पर्दे का खोना दफ अतन, और डुपटे से तिरा वो मूँ चुपाना याद है, तुझको जब तन्हा कभी पाना तो आज राह लिहास, हाल दिल बातों ही बातों में चताना याद है, जब सिवा मेरे तुम्हारा कोई दीवाना न था, सच कहो कुछ तुमको भी वो कार खाना याद है, गैर की नजरों से बचकर सब की मर्जी के खिलाफ, वो तेरा चौरी चुपे रातों को आना याद है, वो तेरा चौरी चुपे रातों को आना याद है, आ गया गर वसल की शब भी कहीं जिकरे फिराख, वो तेरा रोरों के मुझको भी रुलाना याद है, दो पहर की धूप में मेरे बुलाने के लिए, वो तेरा कोठे पे नंगे पाऊं आना याद है, दो पहर की धूप में मेरे बुलाने के लिए, वो तेरा कोठे पे नंगे पाऊं आना याद है, आज तक नजरों में है वो सहबते राजो नियास, अपना जाना याद है, तेरा बुलाना याद है, मीठी मीठी छेड़ कर बाते निराली प्यार की, जिक्र दुश्मन का वो बातों में उडाना याद है, देखना मुझको जो बारगश्ता तो सो सो नाज से, जब मना लेना तो फिर खुद रूट जाना याद है, चोरी चोरी हमसे तुम आकर मिले थे जिस चगा, मुद्दतें गुजरी अब तक वो ठिकाना याद है, जमाना याद है चलिए एक नई गजल शुरू करते है रोशन जमाले यार से है अंजुमन तमाम रोशन जमाले यार से है अंजुमन तमाम दहका हुआ है आतिशे गुल से चमन तमाम हैरत गुरूर खुस्न से शोखी से इस्तिराब से हैरत घुरूर हुसन से शोखी से इस्तिराब से दिलने भी तेरे सीख लिये है चलन तमाम अल्ला रे जिसमे यार की खुबी की खुद बखुद रंगीनियों में डूब गया बैरहन तमाम रंगीनियों में डूब गया पैरहन तमाम दिल खूँ हो चुका है जिगर हो चुका है खाक दिल खूँ हो चुका है जिगर हो चुका है खाक बागी हूँ मैं मुझे भी कर एते खजन तमाम बागी हूँ मैं मुझे भी कर एते खजन तमाम देखो तो चश्म यार की जादू निगाहिया बेहोश एक नजर में हुई अंजुमन तमाम है नाज ए खुसन से जो फरोजा जबीन यार लब्रेस आब नूर है चाहे जखन तमाम नशो नुमा ए सब्जा उगुल से बहार में शादाबियों ने घेर लिया है चमन तमाम उस नाजनी ने जब से किया है वहां खयाम उस नाजनी ने जब से किया है वहां खयाम गुल्जार बन गए है जमीन दकन तमाम चलिए फिर से पढ़ता हूँ बहुत अच्छा शेर है उस नाजनी ने जब से किया है वहां खयाम गुल्जार बन गए हैं जमी ए दकन तमाम इस घजल का आखरी शेर शीरीनी ये नसीम है सोजो गदास एमीर हसरत तेरे सुखन पे है लटफे सुखन तमाम हसरत तेरे सुखन पे है लुट्फे सुखन तमाव चलिए अगली खजल की तरफ बढ़ते हैं निगाहे यार जिसे आशना रास करे वो अपनी खूबी खिसमत पे क्यों नास करे निगाहे यार जिसे आशना रास करे वो अपनी खूबी खिसमत पे क्यों नास करे दिलों को फिक्र दो आलम से कर दिया आजाद तेरे जुनून का खुदा सिलसिला दरास करे ये अगला शेर मेना फेवरिट शेरे तावज़ चाहूंगा खिरत का नाम जुनू पढ़ गया जुनू का खिरत जो चाहे आपका खुस्न करिश्मा सास करे तेरे सितम से मैं खुश हूं की गालिबन यूँ भी तेरे सितम से मैं खुश हूं की गालिबन यूँ भी मुझे वो शामिल अर्बाब अम्तियास करे गमे जहां से जिसे हो फराख की ख्वाहिश गमे जहासे जिसे हो फराख की ख्वाहिश वो उनके दर्द मुहबत से साजबास करे उमीदवार है हर सम्त आशिकों के गिरोह तेरी निगाह को अल्ला दिल नवास करे तेरी निगाह को अल्ला दिल नवास करे तेरे करम का सजावार तो नहीं हसरत अब आगे तेरी खुशी है जो सर फरास करे तेरे करम का सजावार तो नहीं है हसरत अब आगे तेरी खुशी है जो सर फरास करे चलिए एक ताजा घजल शुरू करते हैं देखना भी तो उन्हें दूर से देखा करना देखना भी तो उन्हें दूर से देखा करना शेवा ए इश्क नहीं हुस्न को रुस्वा करना देखना भी तो उन्हें दूर से देखा करना शेवाए इश्क नहीं हुस्न को रुस्वा करना एक नजर भी तेरी काफी थी पाए राहते जान कुछ भी दुश्वार न था मुझको शकीबा करना उनको याँ वादे पे आले ने दे है अबरे बहार उनको याँ वादे पे आले ने दे अबरे बहार जिस खदर चाहना फिर बाद में बरसा करना बहुत अच्छा शेर आ रहा है तवज्जो चाहूंगा शाम हो या की सहर याद उन्ही की रखनी शाम हो या की सहर याद उन्ही की रखनी दिन हो या रात हमें जिक्र उन्ही का करना शाम हो या की सहर याद उन्ही की रखनी दिन हो या रात हमें जिक्र उन्ही का करना आशिको खुस्न जफाकार का शिक्वा है गुना तुम खबरदार खबरदार ना ऐसा करना आशिको खुस्न जफाकार का शिक्वा है गुना तुम खबरदार खबरदार ना ऐसा करना कुछ समझ में नहीं आता की ये क्या है हस्रत उन से मिलकर भी ना इजहार तमना करना पार्ट वन एपिसोड की आखरी घजल तवज्जों चाहूंगा आपने खदर कुछ नकी दिल की उडगई मुफ्त में हसी दिल की खू है अजबस की आशिकी दिल की खू है अजबस की आशिकी दिल की घम से वाबस्ता है खुशी दिल की याद हर हाल में रहे वो मुझे अलगरस बात रह गई दिल की मिल चुकी हम को उनसे दादे वफा मिल चुकी हम को उनसे दादे वफा जो नहीं जानते लगी दिल की चैन से महवे ख्वाब एनाज में वो बेकली हमने देख ली दिल की हमा तन सर्फ खोशियारी ए इश्क कुछ अजब शे है बे खुदी दिल की उनसे कुछ तो मिला वो गम ही सही आबरू कुछ तो रह गई दिल की बहुत अच्छा शेरे पिर से पढ़ता हूँ उनसे कुछ तो मिला वो गम ही सही आबरू कुछ तो रह गई दिल की मर मिटे हम नहो सकी पूरी आरजू तुम से एक भी दिल की मर मिटे हम नहो सकी पूरी आरजू तुम से एक भी दिल की वो जो बिगडे रखीब से हसरत और भी बात बन गई दिल की उम्मीद करता हूं आप पाट टू सुनेंगे अगर आपको हमारा podcast पसंद आया हो तो अपने दोस्तों से जरूर शेर करियेगा If you want to say something, you can reach us on Instagram at urdu.ghazal Thanks for listening, Abdulrov Siddiqi इजासत चाहता है Stay safe, love you all